गोटे बात्या सरू सरू पुणी एक बात्या माड़ी आसूची। तो आजिटार पुणी 24 घंटा पर्यंत जहाँकि प्रबल वर्षा रही। तो चलतु आपन को मुझेदेवी केउठार जगह वर्षा रहा जिला को सतर्क सूचना कर सहित केउ जिला को समस्त को जहाँकि येलो वार्निंग रेड वार्निंग जारी कर आज भिडियो आप डिटेल्स जानीपारे। ता पूर्व आपको कहवाक चाहूँगी कि पश्चिम ओडिशा रे अधिक वर्षा होगा संभावना कहुई। 8टी जिला को प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग तरफ सूचना दी आसंता 5 दिन सतर्क सूचना कर दी जाइए। तो केउं जिला गुड़ी को सतर्क सूचना आपको मुझे मो से 8टी जिला कौन और केते मात्रा वर्षा हम तार डिटेल्स पूरा वीडियो को शेष पर्यटन देखो आपड़ जहाँकि जानीपारे। तो आप लघुचाप एवं झारखंड दक्षिण पश्चिम दिगरे जहाँकि ओडिशा रे ऊपर रही समुद्र पतन एवं लघुचाप 7.6 किलोमीटर ऊपर रही। यह पूर्व पश्चिम ओडिशा विशेषकर वर्षार प्रबल अति रही। आसंता 24 घंटे राज्यर पश्चिम ओडिशा रे अधिक वर्षा हबार जहाँकि पाणीपाग विभाग आकलन करिछि एवं छत्तीसगढ़ उपर मुंडर जहाँ प्रबल वर्षा हबार संभावना कहुई। से जिला गुड़िक कौन कौन जहाँ भी वर्षा हम मुझे आपको कहवाक चाहूँगी। तो बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ एवं संबलपुर नुआपड़ा बलांगीर सोनपुर नवरंगपुर जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा को पूर्वानुमान करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। यही समस्त जिला येलो वार्निंग जारी कर आसंता 5 दिन यही जिला गुड़ सतर्क जारी उपकूल ओडिशार किछि जिला को वर्षा हो पारे। गत 24 घंटा मध्य राज्य में जहाँकि किछि स्थान में प्रबल वर्षा हम बोली रेकर्ड कर 215 मिलीमीटर वर्षा हो पारे बोली रेकर्ड करपरि आउ 6टी जिला जेपरि जगतसिंहपुर हो देवगढ़ हो सुंदरगढ़ संबलपुर अनुगुल एवं बौद्ध जहाँ 24 घंटार 100 मिलीमीटर रु अधिक वर्षा हबार आकलन कर प्रथम थर पर अगस्ट 27 पर स्वाभाविक ठारू 10% जहाँकि वर्षा अच्छी बोली पाणीपाग तरफ सूचना मिली। तो आपण को भी जहाँ जनबार थिला कि पाणीपाग विभाग अनुसार जहाँ भी सतर्क दिया केते मात्रा वर्षा अच्छी आपको मुझे जनईदेली। तो वीडियो निहाती पसंद आसे लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करूँ, घंटी बटन निहाती दबातु।